फ्रेंड्स आज मैं आपको नो डिस्प्ले इन एल ई डी टी वी को कैसे रिपेयर करते हैं इसका तरीका बताऊंगा ये हमारे पास एक एल ई डी टी वी है जिसका डिस्प्ले नहीं आ रहा अब हम इस एल ई डी टी वी को खोलेंगे और प्रॉब्लम को रेडिकेट करेंगे ये इसका मेन बोर्ड है और यह इसका पैनल है ये स्पीकर है इसके ये इसका पैनल है और ये एल बी लगा हुआ है इसका ये देखें वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें ताकि आपको नई अपडेट्स मिल सकें। ये देखें इधर हमने इसके वोल्टेज चेक किए हैं फ्यूज पर तो फ्यूज पर वोल्टेज नहीं आ रहे थे इसलिए हम इसके फ्यूज को जो है वो इधर से रिमूव करेंगे और एक नया फ्यूज इधर लगा देंगे ये देखें ये हम मीटर की मदद से इसको चेक करने लगे हैं ये देखें ये फ्यूज़ ओके हो गया है इधर हमें ट्वेल्व वोल्ट जो है वो आने चाहिए जिसकी वजह से ये जो पैनल है वो ऑन हो जाएगा और डाटा स्क्रीन पे जो है वो डिस्प्ले हो जाएगा ये देखें ये हमने फ्यूज़ इसका लगा लिया है अब हम इस एलईडी टीवी को बंद करेंगे और इसके स्क्रू भी हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से क्लोज कर देंगे ये देखें ये पैनल रिपेयरिंग के लिए बहुत ही अहम वीडियो है इसके जरिए हम बड़ी आसानी से अपनी जो एलईडी टीवी है उसको ठीक कर सकते हैं हमने अब एलईडी टीवी ऑन की है ये देखें ये इसके ऊपर डाटा आ गया है ये, स्टार्ट की हुई है। ये देखें हमारी एल टीवी जो है वो बिल्कुल ओके okay कंडीशन में है इफ यू लाइक माई वीडियो लाइक इट एंड सब्सक्राइब माई चैनल थैंक यू